वैसे एक्शन तो उन अफसरों पर भी जरूरी है जिनकी नाक के नीचे मौत का सिरप बिक रहा था। अफसर सो रहे थे, बच्चे मर रहे थे, मां बाप को ही कातिल बना दिया। मौत के इस सिरप पर एनडीटीवी लगातार बड़े बड़े खुलासे कर रहा है, लगातार आपको अपडेट कर रहा है, क्योंकि यह मामला बच्चों से जुड़ा है। 20 मां बाप ने अपने बच्चों को चम्मच से जहर पिला दिया, यह सोचकर कि अपने बच्चों की जिंदगी बचा रहे हैं, और इसी वजह से इस खबर को हमने प्रमुखता से दिखाया। अब देश भर में इसका असर भी दिख रहा है, लेकिन सवाल यह है कि आखिर ऐसा हुआ क्यों। एक शब्द आप सबने सुना होगा, ड्रग कंट्रोलर। आखिर जब यह मौत का सिरप बाजार में धड़ल्ले से बिक रहा था, तो सवाल है कि यह ड्रग कंट्रोलर कर क्या रही है। आप खुद सोचिए कि जाने ऐसी कितनी दवाई होगी जो हम सब के लिए हानिकारक है। शायद जो हम खा रहे हैं हमें पता तक नहीं चलता, फिर एक रोज जब पता चलता है तब तक देर हो जाती है। सवाल उठेगा कि आखिर ऐसी दवाइयां कैसे बिक रही, क्यों ऐसी दवाओं पर बैन नहीं लगता, क्यों बड़े हादसे होने का इंतजार किया जाता है, क्यों सिरफ को ही देख लीजिए आप, बच्चों की मौत हो गई तब सिस्टम जागा, देश भर में जांच पड़ताल चल रही है, लेकिन न जाने कितने बच्चों ने सिरफ को पिया होगा जिंदगी बचाने के लिए। मां बाप ने खुद खरीद कर पिलाया होगा कि लाल हमारा ठीक हो जाएगा, लेकिन लाल हमेशा के लिए चला गया। और इसीलिए सवाल ये बड़ा महत्वपूर्ण है कि कब तक ये चलेगा। अब इस सिस्टम को जगाने के लिए एनडीटीवी ने ग्राउंड पर पहुंचकर रियलिटी चेक किया, क्या कुछ निकला वो स्पेशी में आपके लिए देखना जरूरी है। मौत के सिरप पर सबसे बड़ी पड़ताल। दिल्ली से मध्य प्रदेश, रियलिटी चेक। मौत के सिरप की सच्चाई। मध्य प्रदेश में कफ सिरप पीने से बच्चों की मौत का आंकड़ा 20 तक पहुंच गया है, लेकिन सवाल है कि आखिर इसका जिम्मेदार कौन है, और एनडीटीवी भी शुरू से यही सवाल पूछ रहा है। हमने लगातार इस खबर को प्रमुखता से दिखाया, इसी का नतीजा है कि अब रोज नए खुलासे हो रहे हैं। एनडीटीवी की ही खबरों का असर है कि अब खुलासा हुआ है कि कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप के फॉर्मूले पर 2 साल पहले ही पाबंदी लग चुकी थी, लेकिन आखिर हुआ क्या? यह सिरप बिका और बच्चों की मौत की वजह बन गया। सवाल है कि जब इस सिरप पर पाबंदी थी तो यह मार्केट में बिक कैसे रहा था, और यही जानने के लिए एनडीटीवी ने पूरे देश में पड़ताल की। सबसे पहले हम पहुंचे देश की राजधानी दिल्ली में, और बाकायदा भारत सरकार ने यह भी आदेश दिया था कि ऐसे कॉम्बिनेशन की दवा अगर आप बेच रहे हैं तो आप एक चेतावनी लिखेंगे उसके नीचे, कि जिसमें लिखा हो कि 5 साल से कम उम्र के बच्चों को इस कॉम्बिनेशन का सिरप नहीं देना। लेकिन आइए हम एक रियलिटी चेक करते हैं कि क्या ऐसी जो दवाइयां हैं ब्रांडेड, उसमें ये लिखा होता है कि नहीं, और क्या मेडिकल स्टोर पर ऐसे मिलती है ये दवाइयां या नहीं। देखिए, ये जो दवा है ये बहुत ही प्रचलित दवा है। आमतौर पर जब भी किसी को खांसी होती है, खासतौर पर बच्चों को, तो ये दवा दी जाती है। लेकिन ये देखिए, ये जो कॉम्बिनेशन है, इस कॉम्बिनेशन की जो दवा है, ये 5 साल से कम उम्र के बच्चों को नहीं ये सिरप देनी चाहिए। लेकिन अब आप देखिए, इस पूरे रैपर में कहीं नहीं उस तरह की वार्निंग दी हुई है। और अब आप सोचिए कि 2022 में भारत सरकार ने चिट्ठी जारी की, लेकिन उसके बावजूद इन दवा कंपनियों के ऊपर उसका कोई असर नहीं पड़ा। दिल्ली में रियलिटी चेक के साथ एनडीटीवी की टीम ने छत्तीसगढ़ के सूरजपुर पहुंचकर पड़ताल की, तो हैरान करने वाला खुलासा हुआ। सामने आया कि यहां आसानी से बिना डॉक्टर के पर्चे के ही यह दवा दी जा रही है। मध्य प्रदेश में कफ सिरप पीने के बाद कई बच्चों की मौत के मामले में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक एडवाइजरी जारी की थी और बच्चों को कफ सिरप नहीं देने की बात कही थी, जिसके बाद कुछ कफ सिरप को बैन भी कर दिया था। तो वहीं सूरजपुर के स्वास्थ्य विभाग ने एक आदेश जारी कर जो शासकीय संस्थान है वहाँ पर छोटे बच्चों को कफ सिरप नहीं देने की बात कही है। तो वहीं जो केमिस्ट संघ है उन्होंने भी बच्चों को बिना डॉक्टर के सलाह के कफ सिरप नहीं देने की सलाह दी है। ऐसे में सूरजपुर के दुकानों में बड़ी ही आसानी से ऐसे कफ सिरप आपको दिखाई दे देंगे। अभी मेरे पीछे आप देख सकते हैं एक दवाई दुकान है जहाँ पर ना मेरे पास पर्ची है ना कोई परमिशन है, उसके बावजूद भी ये आप देख सकते हैं आस्था काइंड एस्ट्रोमेथाफेन जो फार्मूला है उसकी एक दवाई मेरे को बड़ी आसानी से मिल गई। एनडीटीवी ने मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में भी रियलिटी चेक किया।
जब हमारी टीम भोपाल के मेडिकल स्टोर्स पर पहुंची तो सामने आया कि पैरासीटामोल, क्लोरफेनिरामाइन और फिनाइलफ्राइन के कॉम्बिनेशन के सिरप अभी भी मेडिकल स्टोर्स पर मौजूद हैं, लेकिन बिना डॉक्टर के पर्चे के नहीं दिए जा रहे। अगर बच्चों को कोई सिरप, चाहे वो कफ सिरप हो या कोल्ड से रिलेटेड हो, तो वो कब देते हैं आप लोग? डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन पे देते हैं हम लोग। बिना प्रिस्क्रिप्शन को किसी को ना, नहीं दिया जाता? नहीं, बिल्कुल। एक कॉम्बिनेशन है पैरासीटामोल, क्लोरफेनिरामाइन और फिनाइलफ्राइन। क्या ये कॉम्बिनेशन का जो सिरप है वो मार्केट में आता है अभी? हाँ, आता है। सर, कोल्ड ड्रिंक आप लोग नहीं रखते हैं? नहीं। एक कॉम्बिनेशन है पैरासीटामोल, क्लोरोफेनिरामाइन और फिनाइलफ्राइन। इस कॉम्बिनेशन का सिरप बच्चों के लिए अभी मार्केट में मौजूद है? जी आएगा। अच्छा, एक ही कंपनी है या फिर और भी कंपनियां इस कॉम्बिनेशन को बनाती हैं? ज़्यादातर वही चलता है। बच्चों के लिए ये दवाएं मार्केट में मौजूद हैं। सर, एक कॉम्बिनेशन है दवा का, पैरासीटामोल, क्लोरोफेनिरामाइन और फिनाइलफ्राइन। इस कॉम्बिनेशन की दवा आप लोगों के पास आती है बच्चों के लिए अभी? वो तो जब डॉक्टर लिखते जब ही देते हम लोग। मौजूद है? हाँ, पैरासीटामोल तो अपना मौजूद है, पैरासीटामोल टेबलेट सिरप। पैरासीटामोल के साथ ही जो बच्चों के लिए सिरप है, हाँ। उसमें क्लोरफेनिरामाइन और फिनाइलफ्राइन एक कॉम्बिनेशन है। ये कॉम्बिनेशन का सिरप आते हैं अभी? नहीं, अभी नहीं आते। अभी आपके पास नहीं आ रहे हैं? अभी नहीं आ रहे हमारे पास।